की कर रहे हैं अबे पद्दू मार रहे 28 तारीख 29 है आज। लिफ्ट में है हमारा अभी क्या अभी लिफ्ट में है ना। लो जी आ गई आपकी ब्रह्मपुत्रा मार्केट। जो उधर वाली मार्केट है कपड़े वाली वो तो अभी तक खुली ही नहीं है यार, है ना। आज है गुरु पूर्णिमा तो हम लोग आ गए यहाँ ब्रह्मपुत्रा शॉपिंग कॉम्प्लेक्स। अब इन लोगों को लेने थे कुछ कपड़े, उधर तो मार्केट पूरा है बंद। नहीं भैया जी वाइपर तो नहीं चाहिए, वाइपर है अभी भैया। कार कितने कहाँ है तेरी कार? उधर है इधर रखी तेरी जो टॉय कार थी तो तेरे हाथ में थी कार, वो कहाँ है? वो वाली कार का तेरे हाथ में थी नीचे वो मत करो फिर। अच्छा हाँ वो खराब हो जाए। तेरा बेटा जो जैसे खेलना ले लो वो, चलो वो दे दो। दे तो दिया, डिब्बे में रख लो, डिब्बे में घर जाके खेलना। ये कौन है? ये देखो ये कौन है? ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो कौन है? ओ आ जाओ। यहाँ डिमांड है मौसमी के जूस की डिमांड आ गई भाई। दे दे 3 फुल स्पीड में पिया जा रहा है इनका जूस। चलो भाई बनीत कर लो। कहाँ गई बनीत? कितने गई बनीत? और किधर गई? 2 स्विच रोल पैक कर दो। ये ले लिया हमने 2। हमने कहा एक बनीत खा लेंगे, हम लोग खा लेंगे। और क्या है भाई? बोले ना क्रीम रोल खाना है क्या? क्रीम रोल कुछ और लेना है? पेस्ट्री में ले ली। 4 कर दो भैया ब्लैक फॉरेस्ट और 2 कर दो स्विश और एक ये ब्रेड और एक ये वो। हम दुकान से निकल के आए बाहर, अब फिर गायब हो गए लोग, पता नहीं कहाँ चले गए। बड़ी मुश्किल है यार। अब कह रहे हैं छोले भटूरे खाएंगे, पैक करा लो। चलो हमने चलो पैक। अच्छा वो है सामने। आज है गुरु पूर्णिमा तो चलते हैं गुरुद्वारे, क्योंकि जो जो आपके गुरु हैं उनको आप जरूर आज दर्शन करिए। हमारा हीरो बदमाश, ये देखो बदमाश हीरो। मम्मा को दे दो बॉल। ये देखो ये देखो जी हमारा अभी तैयार हो रहा है गुरुद्वारा साहब जाने के लिए। ये हम लोग खड़े हैं गुरुद्वारे साहब के बाहर। देखा आपने? ये गुरुद्वारा साहब के बाहर खड़े हैं हम लोग। और अमीर सिंह क्या हाल है गुरुद्वारा साहब? देखो चोना चोना अबीरा, देखो क्या लग रहा है अबीरा। स्लीपर यही उतार दे। उतार दे कोई दिक्कत नहीं। लो जी 1 बज गया, हम लोग आए घर वापस। पहले हुआ था कि बाहर खाना लंच करेंगे, फिर ये हुआ नहीं चलो घर में ही खा लेते हैं, तो हम लोग घर आ गए। आजा भाई आजा, क्या बात है अबीरा सिंह? ये और मज़ा आया गुरु। अरे वाह अरे वाह। हाँ चला चला चला। अरे वाह बहुत अच्छा। ये नया खिलौना लेके आया अविराज, है ना? वही चला रहा है। शाम के बज रहे 5:30 और सब लोग लंच करके और छोले भटूरे खा करके और सो गए थे, और अब उठ करके आए हैं। और ये देखिए अब इनकी शाम की चाय हो रही है। भाई साहब ये देखो क्या खा रहा है। ये इसको कोई भी चीज़ हो ना गोल गोल घुमाता रहता है, कोई चीज़ गोल गोल घुमाता रहता है। और ये इतना सा खिलौना है, ये जरा सा छटंकी सा खिलौना है और 150 रुपये का है। बताओ चलाओ। शाम के बज रहे 6:45 और मैंने थोड़ा सा रिव्यू करने की कोशिश की कि जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनकी क्या पोजीशन है हमारे साथ। तो मैंने देखा कि मोटा मोटी जो हमारे म्यूचुअल फंड्स हैं या तो वो साइडवेज चल रहे हैं एनएवी, या 1-1.5 साल में जो भी पीछे की कंपेयर करें तो थोड़ा मोड़ा ही ऊपर नीचे है, ज़्यादातर साइडवेज ही है। बल्कि हमको लगा लिक्विड फंड जो है वो फिर बेटर चल रहे हैं, तो कुछ मतलब अब म्यूचुअल फंड में ज़्यादा मज़ा रहा नहीं।
अभी भैया हमारे जो है अभी वॉक करके आ गए हैं बाहर अपनी साइकिल पे, और देखो इनका गेम चालू हो गया फिर से, इनको अच्छा गेम मिल गया है कि चालू हो गया। और ये रहा हमारा लैपटॉप जो हमने लिया था नया, इसकी कहानी आपको सुनाते हैं। तो हमने एक नया लैपटॉप लिया मार्च के आसपास, और उसको 15-20 दिन चलाया जो हमने आपको बताया था, और वो ख़राब हो गया। तो हमने उसकी कंप्लेंट कर दी। कंप्लेंट की तो भाई साहब आ गए हमारे यहाँ, कहने लगे कि बताइए आपको क्या दिक्कत है। उन्होंने चेक वेक किया, चेक वेक करके कहने लगे जी इसका तो मदरबोर्ड ख़राब हो गया। उसके बाद उन्होंने मदरबोर्ड चेंज किया, चलो ठीक है चालू हो गया। अब आपको बता दें कि नया मदरबोर्ड लगने पे क्या दिक्कत आती है। हमने उनसे बोला कि भैया मदरबोर्ड चेंज कर दिया, उसमें सब चलेगा एक्सेल फैक्चर। बोला हाँ जी सब ठीक है आपका माइक्रोसॉफ्ट ठीक है। तो हमने चालू किया तो उसमें एक ऊपर एक हेडिंग आने लगी, पता नहीं क्या कुछ लिखा हुआ आ रहा था। तो मैंने कहा ये क्या आ रहा है, ये तो कुछ आना नहीं चाहिए, नॉर्मल चल रहा है। तो कहने लगा आप जरा माइक्रोसॉफ्ट से बात कर लीजिए। तो हमने फिर इसको जब कोशिश की तो उसने बोला कि ये तो आपका लाइसेंस जो है ये ऐसे ही अभी आपको दिखाएगा, ये बात दिखाएगा प्रॉब्लम वाली थोड़ी मोड़ी जो भी आपका काम हो जाएगा, लेकिन प्रॉब्लम बात दिखाएगा क्योंकि आपका लाइसेंस जो है वो इसमें है नहीं, तो टेम्प्रेरी चल रहा है ये। हमने ऐसा क्यों भाई, हमने तो नया लिया हुआ, तो ऐसा दिक्कत क्यों होनी चाहिए। तो जब बात करी तो पता चला जी इसका माइक्रोसॉफ्ट का लाइसेंस जो है वो तो पिछले वाले मदरबोर्ड से था, तो आपने नया मदरबोर्ड लगा लिया, तो अब तो वो इसको पहचानता नहीं है, तो आप नया लाइसेंस दीजिए माइक्रोसॉफ्ट का। हमने कहा ये क्या मतलब हुआ। वो समझ गए फिर हमारी प्रॉब्लम को कि हाँ अच्छी आपकी बात ठीक है। तो उन्होंने हमारे को फिर हेल्प करी, और हमने खुद जा कर के सिस्टम में और उनकी हेल्प से जो है उसको हमने मदरबोर्ड का लाइसेंस को इस पर स्विच किया। अब ये हम जैसे लोगों के लिए जिनको ज़्यादा अकल नहीं है सिस्टम की या सॉफ्टवेयर की, तो इसको करना आसान काम नहीं था, लेकिन फिर भी हमने किस तरह से एआई से और उनसे पूछ पाछ के कर लिया। चलो जी बात ख़त्म हो गई, काम चल गया। महीना भर नहीं हुआ फिर ख़राब हो गया। अरे फिर ख़राब हो गया। हमने इसकी फिर कंप्लेंट लॉन्च कर दी। इस बार हमने ऑफिशियल ईमेल डाला। पहले तो हमने कस्टमर केयर से बात करी थी, पिछली बार तो हमने फ़ोन से किया, इस बार हमने कहा डाल दो इनकी कंप्लेंट। तो जब हमने इनकी कंप्लेंट डाली तो उन्होंने कंप्लेंट लॉन्च करके हमको बोला ठीक है। हमने कहा आइए दिखाइए आप। तो उनका आदमी आया, कहने लगा जी आपका तो मदरबोर्ड ख़राब हो गया। मैं फिर ख़राब हो गया मदरबोर्ड। मैंने कहा इसका मतलब आपके कंप्यूटर में कोई इनहेरेंट मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम है जो मदरबोर्ड बार बार ख़राब हो जा रहा है। बोला नहीं हम बदल देते हैं। मैं कहा ना अब नहीं बदलेंगे, और मेरा लैपटॉप बदलिए, हमको मदरबोर्ड नहीं चेंज करना है, हमको रिपेयर नहीं कराना, आप हमारा सिस्टम चेंज करिए, नया दीजिए हमको। तो कहने लगा ये कैसे। मैंने कहा आप लिख दीजिए अपनी उसमें कि कस्टमर मना कर रहा है और वो कह रहा है नहीं हम तो मदरबोर्ड चेंज नहीं करेंगे, हमको नया लैपटॉप चाहिए। अब ये सेकंड टाइम है, फर्स्ट टाइम होता तो चलो हमने मान लिया आपकी बात, सेकंड टाइम थोड़ी चलेगा। खैर जी वो कंप्लेंट लॉन्च हो गई, उसके बाद वो चला गया बंदा। अब हमने फिर इसको ईमेल डाला, इनके सीईओ को डाला, इनके सर्विस हेड को डाला कंपनी के। उन्होंने फिर हमसे बोला कि अच्छा हम देखते हैं जी। वो 3-4 दिन बाद उनके सर्विस सेंटर से फ़ोन आया, बोला जी इसी दिक्कत। मैंने कहा आप हमारी दिक्कत दूर कीजिए, हमको नया लैपटॉप दीजिए। हमने फिर उनको ईमेल डाल दिया कि देखिए या तो हमको नया लैपटॉप दीजिए, या हमने जो ये लैपटॉप जिस वैल्यू से लिया था इनवॉइस वैल्यू, वो हमको इनवॉइस पैसे वापस कर दीजिए। तो चक्कर फंस गया। अब वो हमको 2-3 दिन में रोज़ फ़ोन करें, कहले हम आपकी वारंटी बढ़ा देंगे 9 महीने की। फिर कहें 2-3 दिन बाद फिर हम आपकी वारंटी बढ़ा देंगे 12 महीने की। हमने कहा हमको वारंटी चाहिए ही नहीं, हम वारंटी लेके क्या करें भाई, हमको तो लैपटॉप चाहिए नया, या हमारे पैसे वापस कर दो। तो बात फंस गई। अब जब बात फंस गई तो उन्होंने हमसे कहा अच्छा ठीक है हम आपको एक कूपन दे देते हैं इनवॉइस वैल्यू का, आप उससे कोई सामान खरीद लीजिए, 2 प्रोडक्ट खरीद लीजिए। मैंने कहा 2 प्रोडक्ट क्या मतलब हुआ। बोले आपको जो पसंद हो। पहले तो मैं सोचा कि ओके ये सही रहेगा, फिर हमको लगा कि यार 2 AC ले लिए और 1 फ्रिज ले लिया, तो आप बोलोगे नहीं हमने 2 प्रोडक्ट बोले तो आपने तो 3 आइटम ले लिया। तो ये 2 मानोगे या 3 मानोगे, एक तो हमको ये क्लियर करो। और दूसरा मान लो हमने तीनों आइटम खरीदे या 2 आइटम खरीदे, और वो क्योंकि हमारा इनवॉइस आ रहा है, समझो मान लो 1,13,000 रुपये का इनवॉइस है, और अगर मान लो हमने 1 लाख में सामान खरीद लिया, तो बाकी जो हमारे 13,000 बचेंगे उसे क्या करोगे आप। कहना ये वो तो हम कन्फिस्केट कर लेंगे। हमने ये क्या मतलब हमारी क्या गलती है इसमें भाई। बोले नहीं ऐसा ही होगा। मैंने ऐसा नहीं होगा भैया, तो हमको फिर आपका कूपन वूपन नहीं चाहिए। फिर जो उनका फ़ोन आया तो ये सब चर्चाबाजी में करते करते 15-20 दिन निकल गए। फिर जब उनको समझाया हमने तो कहने लगे अच्छा ठीक है हम आपका जो है नया लैपटॉप दे देते हैं। हमने कहा अब आए ना रास्ते पे, तो फिर हमको नया लैपटॉप दे के गए, और उसकी वारंटी कहते हैं हम आपको मार्च ही देंगे। ये वाला हमको रिप्लेस किया उन्होंने 30 जून में, और अब वो कहते हैं कि वारंटी चलेगी 10 मार्च से। तो हमने उस पर फिर कंज्यूमर फोरम में केस कर दिया। फिर वहाँ हमने एफिडेविट जमा कर बना बनों के सब रखा तैयार, हमने लोड कर देते हैं। हमने कहा छोड़ो यार 3 महीने की वारंटी के लिए क्या किच किच करें इनसे, हमारा इतना इस दिमाग खप गया हमारा, हम परेशान हो गए इनसे।
मैं छोड़ो मारो गोली, अब ये भगवान की दया से भैया ये सही चल जाए। क्योंकि कभी कभी होता है कि कोई अच्छी कंपनी है, नाम नहीं बता रहे कंपनी का आपको, इसलिए अच्छी कंपनी है ऐसी बात नहीं है, ऐसे कई आइटम चलते हैं, लेकिन क्या है कभी कभी कोई आइटम ख़राब निकल जाता है। अब निकल गया वो ख़राब तो निकल गया, अब क्या करें, हमारी किस्मत ख़राब वाली। तो क्या एनीवे, तो ये अब हमारा अब चल रहा है। अभी इसको चलते हुए मेरे ख्याल से 30 जून को लिया ना, रिप्लेस किया 30 जून, अभी क्या हुआ, आज 30 जुलाई हो गई ना, 1 महीना भी हुआ है। तो अभी तक भगवान प्रभु बचाए रखना यार इनको, हमको इसको चलाते रहना। तो ये चल रहा है साहब। अब आगे की कथा आपको देखते हैं, भगवान करे आपको ऐसे ही चलता रहे, तो हमारा व्लॉग बन पाएंगे, वरना हमारे व्लॉग बन ही नहीं पा रहे हैं। हम बैठ के दाल रोटी का जुगाड़ कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड के थ्रू कुछ पैसे से मिल जाए, कुछ एनएवी बढ़ जाए, तो कुछ खाना वाना मिले, कुछ चलता रहे, दाल रोटी चलती रहे। तो ये हमारी बेगम साहिबा जो है वो देखिए, वो कह रही है जैसी कराओ, तुम्हारी दाल रोटी तुम्हें मिलती रहेगी, इतनी दाल रोटी तुम्हें मिली जाएगी जितनी चाहिए, तो तुम अपना म्यूचुअल फंड देखते रहो। हम तो भैया अपना देख रहे हैं, टीवी शीवी देख रहे हैं। अब 7 बज रहे हैं, हमारा टाइम हो गया खाना खाने का। 7:30 खाना खाएंगे, 7 बजे 7:30 है ना, चलिए ठीक है। तो यहाँ से हमको कंसेंट मिल गई कि हाँ आपको खाना 7:30 में मिल जाएगा। उसके हिसाब से हम आगे 7:30 खाना खाने का कंसेंट मिल गई है, अप्रूवल हो गया है, तो उसके बाद खाना खाया जाएगा। तो लो जी, हमारा समय हो गया अब डिनर करने का। डिनर लग रहा है हमारा 7:35, और अब हम लगा दें अपना हनुमान चालीसा। तो भाई, तो अलेक्सा हनुमान चालीसा। ललित सेन एंड चंदा का श्री हनुमान चालीसा। हाँ हाँ, पोछा लगा दो, पोछा लगा दो, लगा दो, पोछा लगा दो, पोछा लगा दो, पोछा लगा दो। हाँ अच्छा बेटे, अच्छा है, अच्छा काम सीख रहे हो, वेरी गुड। घर में हम लोग मेड नहीं लगाएंगे तुमको। किचन साफ, जाओ किचन साफ करो, जाओ जाओ किचन साफ करो, किचन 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 साफ करो, किचन जाओ किचन साफ करो, चलो। हाँ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, अच्छे से करो, अच्छे से करो। हाँ हाँ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, अच्छा अच्छा, वेरी गुड बहुत अच्छा, गुड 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 गुड। दादी क्या ऐसी कर रखी है। तो लो जी, हम अपने ब्लॉग को करते हैं क्लोज। तो बेबी क्या हुआ सुन, एक आदमी था जो जहाँ वो नौकरी करता था वहाँ पे वो चला गया। तो जहाज़ी ऑफिस में पहुँचा, जाके अपना माथा पकड़ के चुपचाप बैठ गया। उतने में उसका एम्प्लॉयर आया, अरे उसका एम्प्लॉयर ने आके कहा, अरे क्या बात है भाई, तुम बड़े नाराज़ बैठे हो, चुपचाप बैठे हो, शांत बैठे हो, क्या बात है। उसने सर आज डॉक्टर के पास गया था, डॉक्टर ने बोला मेरे को कि तुमको ना तो बिरयानी खानी है, ना तुमको चिकन खाना है, ना तुमको मछली खानी है, ना तुमको मटन खाना है। तो इसलिए मेरा मन बड़ा ख़राब हो गया। तो जो एम्प्लॉयर था उसने बोला कि अरे ऐसा क्यों, मगर डॉक्टर ने तुमको बताया नहीं क्या बात हुआ। उसने बताया था डॉक्टर ने, उसने बोला कि तुम्हारी सैलरी बहुत कम है। इसी के साथ ब्लॉग करते ख़त्म, और आपसे कहते हैं कि हमारे को आप याद रखो, हमारे लिए भला सोचो, हमारी दुआएं दो, और आपको भी अच्छा मिले, अच्छी दुआएं मिलें, और अपनी सेहत का ख्याल रखो, हमारी सेहत का ख्याल रखो। और इसी के साथ ब्लॉग करते समाप्त। शुभ रात्रि, शब्बा खैर।